class and welcome back in my English class. So students, today's our topic is phonic sound of E. आप देख रहे हैं phonic sound of E. तो बेटा आज हम phonic sound of E पढ़ेंगे. phonic sound of A में आपको पढ़ा चुकी हूँ, है ना. कितने साउंड्स होते हैं, वोवल कितने होते हैं, A, E, I, O, U. ठीक है. तो मैंने आपको कौन से पढ़ा दिए. phonic sound of A में आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ. आई होप सो कि आपको वो अच्छे से समझ में आ गए हैं और उसकी मैंने एक्सरसाइज भी आपको करवा दिया. आज हम पढ़ेंगे phonic sound of E, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना. तो इसमें देखिए बेटा, रीड एंड से अलाउड. तो आज मैं ओनली इनको रीड करके ही आपको बताऊंगी कि ये phonic sound of E के वर्ड्स हैं. ठीक है. तो देखिए फर्स्ट में ये जो सर्किल बना हुआ है इसके अंदर क्या फिल करेंगे, एच. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी, HEN, हैंड. कौन सा उसका वोवल है इसमें, E. फिर देखिए HEN, हैंड की पिक्चर है, हैंड. E साउंड है, E वोवल है इसमें. नेक्स्ट देखिए MEN, मीन. MEN, मीन. इसमें भी कौन सा वोवल है, E. रेड कलर का दिख रहा है ना आपको. फिर नेक्स्ट क्या है, पेन. PEN, पेन. इसमें भी E साउंड है ना, E वोवल है. नेक्स्ट DEN, डेंट, जिसको गुफा बोलते हैं ना. DEN, डेंट. इसमें भी कौन सा साउंड है, E साउंड है, E वोवल है. ओके. अब नेक्स्ट रो में आइए. देखिए जो सर्कल बना हुआ है यहाँ पर, इसमें क्या लिखा, ब्लैंक है और ET. तो यहाँ पर हम क्या फिल करेंगे, N. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी, NET, नेट. ओके. और देखिए पास में पिक्चर बनी हुई है, NET, नेट. इसमें कौन सा वोवल है, E. फिर नेक्स्ट में क्या है, JET, जेट. इसमें भी E वोवल है. फिर PET, पेट. पिक्चर दिखती है पेट की आपको. जो डॉगी का पिल्ला होता है, जो बेबी होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, पेट. ठीक है. PET, पेट. फिर नेक्स्ट क्या है, WET, वेट. वेट मीन्स गीला. ठीक है. नेक्स्ट रो में देखिए ब्लैंक है. देखिए सर्किल में ब्लैंक है और EG. तो यहाँ पर हम क्या फिल करेंगे, LEG, लेग मीन्स टांग. ठीक है. इसमें कौन सा वोवल है बेटा, E. पिक्चर में देखिए आपको लेग की, LEG, लेग. फिर नेक्स्ट क्या है, KEG, केग. इसमें भी E वोवल है. इसके बाद में क्या है, PEG, पेग मीन्स खूंटी, जिस पर हम अपने कपड़े वगैरह कोई भी थिंग्स उसको हैंग करते हैं. PEG, पेग. कौन सा वोवल है, E. फिर नेक्स्ट क्या है, EGG, एग. एग मीन्स अंडा ना. इसमें भी कौन सा वोवल है, एग, E, सॉरी. फिर लास्ट में देखिए ब्लैंक है और ED. तो यहाँ पर क्या फिल कर देंगे, B. तो स्पेलिंग क्या बन जाएगी, BED, बेड. पिक्चर देखिए ना बेड की, BED, बेड. ओके. कौन सा वोवल है इसमें, E. फिर RED, रेड. रेड कलर दिख रहा है आपको. कौन सा वोवल है इसमें भी, E. इसके बाद में LED, लेग. और लास्ट में क्या है, WED, वेड. ओके स्टूडेंट्स. तो ये आपकी बुक में पेज नंबर 13 पर है. हमने अच्छे से रीड किए हैं, तो इनको आप बार बार रीड कीजिए. अब नेक्स्ट पेज निकालिए, पेज नंबर 14. उसके कुछ वर्ड्स हैं, मैं आपको रीड करके बताती हूँ कि इनको कैसे रीड करना है. ओके. दिख रहा है ना आपको स्क्रीन पर, रीड मोर वर्ड्स टू लर्न. तो इसमें देखिए हम इनको फिर से रीड करेंगे. तो फर्स्ट रो में देखिए BELL, क्या बोलेंगे इसको, कैसे रीड करेंगे, बेल. फिर नेक्स्ट क्या, FELL, फेल. E साउंड है इसमें, E वोवल है. नेक्स्ट क्या है, WELL, वेल. ये भी E वोवल है. फिर TELL, टेल. ओके. फिर लास्ट क्या है, CELL, सेल. कौन सा वोवल है इसमें, इन सब में E वोवल है. और हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, E वोवल के बारे में ही पढ़ रहे हैं. ओके. नेक्स्ट रो में देखिए BEE, बी. BEE भी बोल सकते हो, BEE, बी. E साउंड आ रहा है, E वोवल है और इसमें 2E है ना. फिर नेक्स्ट क्या है, FEE, फी. इसमें भी E वोवल है और E साउंड भी आ रहा है. नेक्स्ट देखिए SEE, सी. E साउंड आ रहा है, C, है ना. फिर KNEE, नी. इसमें भी कौन सा वोवल है, E ही वोवल है दोनों और
ई है। ओके, थर्ड रो में देखिए बी डबल ई पी बीप, ई साउंड आ रहा है। फिर नेक्स्ट में क्या है डी डबल ई पी बीप, नेक्स्ट में क्या है डी डबल ई पी डीप, डी डबल ई पी डीप। ठीक है, इसमें भी कौन सा वोवल है ई वोवल है और ई साउंड है। ठीक है, फिर उसके बाद में क्या है जे डबल ई पी जीप, कौन सा साउंड आ रहा है जीप, ई साउंड आ रहा है और वोवल भी कौन से हैं ई। फिर के डबल ई पी कीप, के डबल ई पी कीप। ठीक है, इसमें भी ई वोवल है और ई साउंड है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है पी डबल ई पी पीप, पीप ई आ रहा है ना। ओके, नेक्स्ट रो में देखिए फोर्थ नंबर के एन ई एस टी नेस्ट, इसको हम रीड क्या करेंगे नेस्ट, ए आ रहा है लेकिन कौन सा वर्ड है ये, कौन सा बोल है ई, तो इसको भी हम फोनिक साउंड ऑफ ई वर्ड ही बोलेंगे। फिर आर ई एस टी रेस्ट, ठीक है, ये इसमें भी ई है। फिर डब्ल्यू सॉरी वी ई एस टी वेस्ट। ओके, इसके बाद में टी ई एस टी टेस्ट, इसमें भी ई वोवल है। फिर बी ई एस टी बेस्ट। ओके, अब लास्ट वाले रो में देखिए बेटा टी ई एन टी टेंट, कौन सा वोवल आ रहा है इसमें ई वोवल है यूज हुआ है ना। फिर डब्ल्यू ई एन टी वेंट, इसमें भी ई वोवल यूज हुआ है। डी ई एन टी डेंट, इसमें भी ई है। एस सी एन टी सेंट, इसमें भी क्या है ई वोवल यूज किया गया है। और लास्ट में क्या आर ई एन टी रेंट, इसमें भी ई वोवल ही यूज किया गया है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये मैंने आपको रीड करके बता दिए। आई होप सो कि अब आपको ये रीड करने आ जाएंगे। तो इसको बेटा बार बार रीड कीजिए, बार बार रीड कीजिए, तब आपको ये अच्छे से समझ में आएंगे। और फिर नेक्स्ट क्या है रीड एंड एंजॉय, तो ये आप सेल्फ डिपेंड रीड करोगे और एंजॉय करोगे। ओके, और नेक्स्ट वीडियो में इसकी जो एक्सरसाइज दी हुई है पेज नंबर 15 पर, उसको हम कंप्लीट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, स्टे